एक के भाई ने फरमाया कि ये जादू टोने का कोई ऐसा इस्लामी तरीक़ा बता दे जिससे पता चले कि ये जादू टोना हो गया है इस्लामी तरीक़ा क्या है देखिए मसला ये है कि जादू हुआ है या नहीं टोना हुआ है कि नहीं ये गैबी अमूर में से हैं हमें क्या पता चलेगा ये अल्लाह ताला बता सकता है या उसकी इतला से उसके रसूल करीन सल असलम इतला दे सकते हैं इनके अलावा कोई भी नहीं बता सकता कि वाकई हुआ है कि नहीं हाँ जन्नी यात हैं जैसे मुख्त होते हैं वो हिसाब किताब करके कहते हैं भाई हमारा हुस्न, हमारा जन है कि शायद आप पर जादू करवाया गया है ऐसे आसार तो नज़र आ रहे हैं तो ये आसार से कुछ मतलब ये कि हो सकता है कि कोई नतीजा मरतब कर ले लेकिन अगर आप ये पूछना चाहते हैं कोई ऐसा इस्लामी तरीका कि मुझे हंड्रेड परसेंट पता चल जाए कि वाकई जादू टोना है या नहीं और फिर ये भी ख्वाहिहिश होती है कि किसने करवाया है ये भी पता चल जाए ये याद रखिए कोई भी नहीं बता सकता अब रसूल नबी रसूल तो आएंगे नहीं कोई भी नहीं बता सकता अपने काम में कितना ही माहिर क्यों ना हो बल्कि जो दावा करे कि मैं बता सकता हूँ वो झूठा होगा उससे कभी इलाज मत करवाइएगा वो पक्का झूठा है जो अच्छे आमलिन होंगे वो यही कहेंगे भी मेरे इल्म के मुताबिक तो ऐसा है बाकी असल हालत तो अल्लाह ताला जानता है यानी ज़ाहरी तौर तो पे हमें ऐसा लग रहा है और फिर एहतियातन इलाज भी करवाने में हर्ज नहीं है लेकिन हम किसी की इतना को सबसे पहले यकीन के दर्जे पर लाते हैं जिससे हंड्रेड परसेंट मदद वाहिन नाजिल हो गई है और इसके बाद उस पर अमल की बुनियाद भी रखते हैं कि मसने इशारा कर दिया फुपी खाला ताया बस सारी ज़िंदगी उनका बाकआउट हो गया उनसे मुलाकात नहीं करनी अरे भाई आपको क्या पता कि वाकई उन्होंने करवाया कि नहीं करवाया कैसे कह सकते हैं आप ये गैबी ख़बर तो न भी दे सकता है सामने वाला आमिल तो नहीं दे सकता तो इसलिए जो ग़लत किस्म के आमिल होते हैं जिनका मखसूस सिर्फ जेब से पैसा निकलवाना होता है वो ऐसी श्योरटी के साथ जिक्र करते हैं तुम पर जादू है फ़ीर को बड़ा तजर्बा है जी जादू है आप पर और ये तक बता सकता हूँ ददयाल की तरफ से और ये बता दूंगा कि औरत ने किया है और ये बता दूंगा छोटे कद की है अब ढूंढते रहो पूरे ख़ानदान में छोटे कद की वो पुपी भी हो सकती है वो खाला भी हो सकती है वो पुपी या और कोई मतलब ये कि चची वग़ैरह और बस गई वो तो काम से ये गलत तरीका है, है। इसलिए ये जानने की कोशिश ना करें कि किसने जादू करवाया है अगर कोई ज़हरी अलामत बताता भी उसका इलाज करवा ले इसमें हर्ज नहीं है लेकिन किसी के पीछे ना लगे एक मुख्तसर एक...